Shahid and Kriti, thank you so much for joining us here. Both of you look absolutely great. What a pleasure to have you here with us, and what a wonderful job done. Well, we do have a special request. Before we move any further, all of us want to have a look at the grooviest song of the year 2024, none other than the title track, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Gaya. So shall we please? You want to see the song now? Okay, you'll say hi later. Firstly, hi everyone. दिल्ली आके मुझे बहुत ऐसी घर वाली फीलिंग आती है जबकि मेरे पेरेंट्स सब ज़्यादा मुंबई में रहते हैं बट दिस इज द सिटी आई हैव बीन बोर्न एंड ब्रॉट अप इन आई हैव सीन मोस्ट ऑफ माई लाइफ हियर इन दिस सिटी एंड ऑलवेज अमेजिंग टू बी बैक इन दिल्ली द वॉर्म्थ ऑफ द पीपल द बिग रोड्स द अमेजिंग फूड आई मिस इट ऑल सो इट्स ऑलवेज वेरी लवली टू सी यू ऑल हियर एंड टू मीट यू गाइस आई होप यू ऑल लव्ड our trailer, our songs, and I hope you guys also love it. Hi. उसने इतना अच्छा इंट्रोडक्शन दे दिया इतनी सारी प्यारी बातें बोली आप दिल्ली के दामाद हैं लेकिन हम ये बता ये मैं पहला दामाद हूँ जो पैदा भी दिल्ली में ही हुआ था लेकिन मुझे दामाद बना दिया गया है यार मैं यहीं पैदा हुआ था मैं यहीं पैदा हुआ था इट्स ऑलवेज अमेजिंग टू बी इन दिल्ली आई लव दिल्ली आई लव my family here and you know I just have a lot of memories a lot of my schooling was in Delhi so very happy to be here to talk to all of you and interact with you all and yeah let's start well yes let's go ahead thank you so much once again it is truly a pleasure to have you here with us I request both of you to have a seat meanwhile well it had been long since the fans and everybody had been waiting to see Shahid back in the romantic genre and it's about time and Kriti It's always a delight to see you on screen and people are ready to be smitten by you once again. So once again, congratulations on the beautiful job done. Here we are eager to know more and more on this film and your character. So I'll start with you, Shahid. So well, yes, it is after a very long time that you're back in romance. What clicked with you for this role for you to say yes to it? But I was also wondering why I have not done a love story for a long time and अक्सर ऐसा होता है कि एक स्पेस की फिल्में आपके पास बैक टू बैक आ जाती हैं अच्छी लग जाती है तो आप कर लेते हो बट आई वॉन्ट टू चेंज इट आप आई वॉन्ट डू समथिंग डिफरेंट और द वर्ड डिफरेंट इज डिफाइंड बाई दिस फिल्म बिकॉज इसका सब्जेक्ट इतना अलग है कि मैंने भी कभी इमेजिन नहीं किया था कि मेरे पास इस तरह की स्क्रिप्ट आएगी मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं इस तरह की स्क्रिप्ट को पसंद करूँगा और उसे कर लूँगा सो इट इज़ अ वेरी फ्रेश डिफरेंट कॉन्सेप्ट फॉर मी And I'm sure it was different, very different for Kriti, and I'm sure it's very, very different for all of you. But ये एक entertaining film है, इसके अंदर गाने हैं, इसके अंदर बड़ी सारी comedy है, family है, लड़का लड़की है, लेकिन it's different. और यही मुझे बात इस film के बारे में इतनी अच्छी लगी कि वो हर चीज़ वो कर रही है जो आपकी इस genre से expectation होती है, लेकिन everything is flipped on its head, you know, जैसा आपको लगता था वैसा होगा, everything is different, you know. और कई बार ऐसा होता है कि आप एक कैरेक्टर को चुनते हो और उस कैरेक्टर के बिहेवियर से पूरी फिल्म फ्लिप हो जाती है यू नो एंड आई थिंक दैट कैरेक्टर इज सिप्राज कैरेक्टर बिकॉज शी इज अ रोबोट थैंक यू सो मच शाहिद लवली टू हियर दैट एंड यस वी आर ऑलरेडी श्योर दैट इट्स गोइंग टू बी वन फैमिली एंटरटेनर वन बिग ब्लॉकबस्टर एंड एज यू सेड इट इज सिप्राज रोल व्हिच definitely adds a lot of change and freshness to this movie so Kriti you're already perfect it must not have been really tough for you to play a robot but did it occur naturally to you or did it take any extra sort of prep for you to be a robot would not occur naturally to me ever because I'm not I'm completely opposite of that I am extremely clumsy as a person I can fall on a flat surface in flat I am a messy person. I am from Delhi, so I can be loud. We all relate to that. So no, it's very away from me. I'm more impulsive as a person. I really like reacting. Even when I'm acting, I love it when I can just you know flow and just feed off my co-actors' energy and you know improvise and all of that, which every day I could not do.
And when you have such a good actor in front of you like Shahid, you just feel like, oh my god, you know, I wish like he's just giving so much as an actor ki main, I wish main aur kar sakti, lekin aap robot ho to aap ek boundary hai jitna aap kar sakte ho aur usse zyada nahi kar sakte ho, but that's the challenge, you know. So it was interesting to play a robot who is so human like, so close to being a human being, ki Aryan jo ki ek robotics engineer hai, he falls in love with her, you know. And so obviously she gives the feeling of being an absolute human, but then she's not, you know. So that fine line was there, and that was what was exciting for me. And I think har baar hum jab take kar rahe hote the, main sochti thi yaar ye zyada robotic to nahi ho raha hai, yaar ye zyada human to nahi ho raha hai. So wo khud ko question karna constantly, wo balance find karna was I think the exciting bit. Sifra in the beginning to me was a little suffocating, because मुझे ऐसा लगा था मेरे हाथ बांध दिए किसी ने और अभी बोला है कि acting करो. But as we started flowing, you know, I would actually hope all of you, while you watch it, even though you'll enter the theater knowing that she's a robot, when you watch these two characters, the love story is just so, I don't know, it's just so lovely, and you feel like you want them to be together, and then I want you to forget that she's a robot. I think you've just added more to our curiosity to watch you on screen as Sifra. Meanwhile, we are sure that you held the perfect balance between the robot and the human. So I have one last question before we go ahead with the media interaction. And Shahid, as you mentioned that you've been in Delhi for a very, very long time, and Priti, you being from Delhi, your hometown, do you have any special recommendations for each other here in Delhi? You definitely have some chocolate cake. It's not chocolate cake. It's not chocolate. Vanilla strawberry cake. It is the best cake जो मैंने अपनी life में आज तक कभी खाया है. मेरी sister in law Priya, वो कहाँ से मंगाती है मुझे अभी तक बताती नहीं है वो. But जब भी मैं दिल्ली आता हूँ मुझे वो केक मिल जाता है. और आज जब मैं दिल्ली में आया तो कुछ ही देर बाद मेरे होटल रूम में वो केक था और हम सब बैठ के केक खा रहे थे और बहुत अच्छा है वो केक. So I love the cake. I'll give it to you. I don't know where it's from, but I can give you if you're nice to me. If I'm nice to you. If. माय रिकमेंडेशंस, आई डोंट नो, आई फील लाइक एक तो हर दिल्ली वाला ये जानता है जो बॉम्बे में है कि बॉम्बे में मोमोज नहीं मिलते. मोमोज नहीं मिलते. मोमो का सीन क्या है ब्रो? यार ये सेम चीज मुझे मिला नहीं. रेडी वाले बॉम्बे में मोमोज नहीं मिलते. It's a deal. The ready wale momos, which are like better than any dimsums, just saying. It's like the bad Chinese that's better than the Chinese that you have in the restaurant. वो बहुत बड़ी डील है यार, momos बहुत बड़ी डील है ना, है कि नहीं बड़ी डील? है ना यार, हर लड़कियां तो सब एकदम ऐसे बोल रही हैं, हाँ हाँ, क्या मतलब है तुम्हारा? I was when I went to Mumbai, I was like, momos नहीं मिलते? So that meme that's there of every Delhi girl in Mumbai, I was that meme. And I also love New Friends Colony Albake Shorma. I think that is something जो मैं अपनी मैनेजर को हमेशा बोलती हूँ, हम यहाँ हैं और मैं प्रमोशंस के लिए आती हूँ, और ज़्यादातर क्या होता है, हम ट्रैवल कर रहे होते हैं, खाने का टाइम भी नहीं होता कई बार. So that's something that I like having every time I'm here. And I've been craving for those. So probably in the evening I might have it. Thank you so much guys. I hope you go ahead with momos and shawarmas and so much more. The chemistry is here with us at the moment itself. And I think that chemistry, you're born together, the trailer and so much more has left everybody intrigued. So I think we should go ahead, and without any further ado, let us start with the questions. आप लोग हाथ उठाना, माइक आपके पास आ जाएगा. ठीक है, शुरू करो. यहाँ कीमा पाव नहीं मिलता है. वेट करो सेकंड. हेलो, हाय शाहिद, हाय कृति. ट्रेलर बहुत सामने नीचे, हाँ, जमीन पर. आप अपने फोन के पीछे छुपे हुए हो, कैसे दिखेगा नीचे नीचे? तो ट्रेलर बहुत जबरदस्त लगा, गाना भी अभी सुना, बहुत अच्छा लगा मुझे. शायद बट एक सवाल ये है कि जो इसका प्लॉट है मूवी का, काफ़ी लोग आपके ट्रेलर में भी कमेंट मैंने पढ़ा है, काफ़ी उसको कंपेयर कर रहे हैं, या ये कह लीजिए कि उसको कह रहे हैं कि इट्स लाइक काइंड ऑफ वन ऑफ अ डेली सोप दैट यू शुड ऑन एयर. सो आप सबकी बहू रजनीकांत है, ये ऐसे कुछ नाम है उसका. हाँ, ये मैंने भी काफ़ी बार पढ़ा है, उसमें वो रोबोट थी. हाँ, तो वो सही है, उसमें कोई गलती नहीं है. नहीं, उसमें बेस नहीं है, बट ये एक सिमिलैरिटी है. बट ये एआई रोबोट है जिसके जिनका बिहेवियर ऐसा है कि कह ही नहीं सकते कि वो इंसान से अलग है.
तो वो एक जो आई थिंक आज की तारीख में टेक और AI जो अब आ रहा है, तो उसको इंटीग्रेट करके थोड़ा एक कदम आगे गए हैं हम लोग कि अगर ऐसा होगा बॉस तो कैसा होगा कि आपको सिफ्रा जैसी रोबोट मिल सकती है जो कस्टमाइज होगी, आपको जो चाहिए जैसे चाहिए आप उनको प्रोग्राम कर सकते हैं, और क्या ये लव हो सकता है क्या कि लव सिर्फ दो इंसानों के बीच में ही होना चाहिए या हो सकता है, इसी को लेकर हमने ये फिल्म बनाई है। तो आई थिंक ऑफकोर्स रोबोट के ऊपर तो फिल्में काफ़ी आ चुकी हैं, यू नो चिट्टी रोबोट वॉज ऑल्सो देयर, रावण वॉज ऑल्सो देयर, तो एक्चुअली वो एक अच्छी चीज़ है बिकॉज थोड़ी फेमिलियरिटी होना तो इम्पॉर्टेंट होता है, नहीं तो वाइडर ऑडियंस को शायद समझ ही नहीं आया कि आप क्या कर रहे हो, बट क्योंकि वो आ चुका है इसलिए हमें लगा कि उसको एक स्टेप आगे ले जाके और कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, तो और कॉम्प्लिकेट करेंगे तो कैसे रायता फैलेगा, वो ये फिल्म है। Hi Kirti, hi Shai. Hi. So your movie is on AI and tell us your name. Pragati. Hi Pragati. Hi. What's up? Good, good, I'm good. How are you? I'm great. So your movie is on AI and there's robot. So this is coming when AI has become the talk of the whole world. The whole world is talking about AI. So how you see AI in the cinema? And do you see it taking over the cinema in different genres and departments? Do you see it taking over journalists? Yeah, we are seeing challenges. She like, she laugh like you. डर लग रहा है ये हो क्या रहा है? But yeah, there are. I mean, like you said, there are AI generated news readers which are there. You know, so it is slowly kind of taking over certain things. कुछ चीजें हम मशीन से भी पहले नहीं कराते थे, खुद करते थे, अभी सब चीजों के लिए मशीन्स भी हैं. We are talking to Siri. We are there is a robot Sophia that's got a residency in Saudi. So कहीं तो हम जा रहे हैं, कितना तक जाएंगे और कितनी जल्दी जाएंगे ये नहीं पता. शायद यार ठीक. एक्चुअली जब हमने फिल्म बनानी शुरू की थी तो हम भी सोच रहे थे कि हम इस रोबोट को कितना ज़्यादा यू नो कितना ज़्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस दिखाएं, और हमें ऐसा लगा कि जो सबसे नई चीज़ है जो इन द वर्ल्ड ऑफ रोबोट्स एंड इन द वर्ल्ड ऑफ टेक आई है, दैट इज़ AI. यू नो कि आप किसी चीज़ को इतना रियलिस्टिकली सिमुलेट कर सकते हो कि पता ही नहीं चले कि वो इंसान है कि नहीं है. तो वीडियो में तो हम ये ऑलरेडी देख रहे हैं, राइट, वी ऑलरेडी सीइंग सिमुलेशंस जहाँ पे लोगों के फेसेस चेंज कर दिए जाते हैं, केसेस हो रहे हैं, ऑल दैट इज हैपनिंग. सो उसको एक कदम आगे लेके गए और हमने ये भी सवाल पूछा है कि अगर इतनी एडवांस रोबोट हिंदुस्तानी फैमिली के सामने आ जाए तो किस तरह की यू नो केओस किस तरह का क्रिएट हो सकता है, बिकॉज फैमिली उसे समझे वो अलग बात है, लेकिन रोबोट भी फैमिली को समझ पाएगी या नहीं वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है. वो ज़्यादा डिफिकल्ट है इस फिल्म के अंदर. बट सी पिछले एक साल में जब हमने फिल्म बनाई सडनली ChatGPT के बारे में इतनी सारी बातें होने लगी, AI बिकेम वेरी वेरी कॉमन आजकल, मतलब हर दिन कोई ना कोई न्यूज़ आर्टिकल AI को लेकर आता ही है. सो हमने एक्चुअली ये 1.5 साल पहले थोड़ा ब्रेवली शुरू किया था कि यार बनाते हैं, आई थिंक फिल्म देखते हुए लोग समझ जाएंगे, लेकिन वाइल वी वर मेकिंग अ फिल्म ऑलरेडी उसकी बातचीत फैलने लगी. तो उससे यही फीलिंग आती है कि शायद हमें जितना लगता है कि जितने टाइम बाद हमारी लाइफ में एंटर करेगा, ये शायद उससे काफ़ी जल्दी ही हमारी लाइफ में एंटर कर जाएगा, कुछ एक साल में ही तो उसकी बात शुरू हुई है, एंड ऑलरेडी वी आर टॉकिंग अबाउट इट सो मच, यू नो, सो इट्स रेलेवेंट एंड इट इज़ पॉसिबली इन द नियर फ्यूचर. हेलो, हाय शायद, हाय कृति, दिस इज़ वर्तिका फ्रॉम लाइव हिंदुस्तान. मेरा सवाल ये है कि आप लोग ने बताया था कि जब आप लोग फिल्म शूट कर रहे थे तब आप लोग ने बहुत सारे सवाल किए थे, आप लोग खुद के बहुत सारी क्वेश्चंस थे जिनके आंसर्स आपको मिले और आपने बहुत कुछ जाना इसके बारे में. तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि अगर रियल लाइफ में ऐसा कोई रोबोट आ जाता है तो उसकी किस चीज़ से आपको बहुत ज़्यादा डर लग रहा है और किस चीज़ आपको और क्या चीज़ उसकी पसंद आई? मैं अपनी फिल्म की कहानी नहीं बताऊंगा, तुम कितने भी टेढ़े सवाल पूछ के दिखाने की कोशिश करो, यही तो मेरी फिल्म के अंदर है, मैं कैसे बता दूं? मतलब अगर रियल लाइफ में आ गया तो फिर क्या होगा? बड़े मजे आएंगे तुम्हें ना, एक सिफरू चाहिए मुझे ऐसा लग रहा है ना, सीधा यार ऑफ बटन. आर यू सिक? यस, तो शादी के बाद लोग सिफरू डिमांड कर सकते हैं. अब ऐसे सबके सामने थोड़ी ना बोल सकती. तो अगर सबके सामने बोल दिया वैसे आपने, बट तो अगर एकदम कस्टमाइज्ड लड़का मिले जिसके कोई टंडे नहीं हो
और जो आपको चाहिए सब कुछ हो उसमें. Would you want to go for it? Yes, of course. But you answered my your own question right now. Yes, but उसके कौन सी quality है जो नहीं अच्छी लगेगी? वो सारी quality change कर सकते हैं यार. Customization नहीं तो होता है upgrade तो software. आप तो robot है ना? आप तो अपनी तारीफ करेंगे. मैं robot film के अंदर हूँ, life में नहीं मैं. Okay, thank you. Hi Kriti, hi Shahid, over here. Hi. Hi. My name is Kriti. Kriti also rhymes. My question is, पहले ज़माने में जो robotic films बनती थी उसमें robots को बिल्कुल expression ही दिखाते थे. They were quite expressionless. बहुत साल पहले Small Wonder. क्या कैमरा उठा रहा हूँ तो सेंटर राइट राइट अनन कितनी छोटा सा परफॉर्मेंस अरे भैया चश्मे वाले उसके बाद डांस भी करा चलो थैंक यू मैम एक